Hi everyone, welcome to JMW, J Maths Salah, J Advanced Aspirants. In this video you will get 5 most important PYQ from definite integrals. So that is 2018, 2019 and 2020 में जो questions पूछा गया था वो सारे questions का solutions इस video में है. Clear इसे समझने का कोशिश करो और अच्छे ढंग से practice करो कि मैंने इसी type का questions put up किया जाएगा. Now, which of the following is true? So, this four options is there. ठीक है? अब यहीं पे क्या करोगे? देखो, 0 से 1 x cos x dx, cos x का expansions लिखा है. ठीक है? Clear? So, cos x का expansions क्या था? 1 minus x square by 2 factorial plus x square by 4 factorial. वो सारे higher power को neglect कर दिया. So, this. अभी इसको simplify multiply करो x minus x cube by 2. ठीक है? इसको clear. इसको इंटीग्रेट करो. इंटीग्रेट करोगे तो तुम्हें क्या मिल रहा है? देखो, ए मिल रहा है 1 by 2 minus 1 by 8. So that is 3 by 8 है. This option is true. ऐसा करके सारे वैल्यू को क्लियर, सारे फंक्शंस को इंटीग्रेट किया. sin x का एक्सपेंशन x minus x cube by 3 factorial, x 5 factorial minus x 7 by 7 factorial. यहीं तक लिया और सारे हायर पावर को नेगलेक्ट कर दिया. So like this. ठीक है? ये सारे फंक्शंस है. ठीक है? जिसका वैल्यू सो लाइक दिस. यहीं पे देखो, 3 बाई 8, 7 बाई 24, 7 बाई 30 एंड 2 बाई 9 है. सो दैट मीन्स दिस ऑप्शन एज वेल एज दिस ऑप्शन आर राइट वन है. ठीक है? तो ये सो माय डियर फ्रेंड्स, एक फैंटास्टिक क्वेश्चन है, ये 2020 में पूछा गया था. Now let f be a differentiable function such that its derivative f dash is continuous and ये सारे conditions given है f x equal to this. ठीक है? जब ये integral का value 2 है then the value of f of 0 क्या होगा? ये जो functions है इसको अलग अलग कर दिया, बस integrations by parts apply किया और कुछ नहीं किया, nothing else. अब value को put कर दिया, so f dash pi minus f dash 0 equal to 2 है. कि मेरा sin pi तो 0 है, cos pi minus 1 है, इसको दिमाग में रखना है. अभी f dash x क्या होगा? f x है, so minus f of pi minus f of 0 equal to 2 है. यहीं पे f of pi का value minus 6 है, 6 minus f of 0, f of 0 का value find करना था, so that one is 4 है, बस nothing else. If I is equal to this 2 by pi minus pi by 4 से pi by 4 dx by 1 plus e to the power sin x 2 minus cos 2x then the value of 27 I square is. ठीक है? 2 by pi this, यहीं पे मैंने king property को apply किया, x का जगह पे minus x लिखो. sin of minus x minus sin x, लेकिन cos of minus x तो cos x है, इसलिए ये कुछ चेंज नहीं होगा. ठीक है? e to the power sin x ऊपर नीचे multiply कर दो, you will get this. So तुम्हें ये दोनों को जब add करोगे, ठीक है, this is 1, this is 2, so तुम्हें numerator में ये factor नहीं जाएगा, तो cancel हो गया dx by this. अभी cos 2x का जगह पे तुम्हें क्या लिखना है? 1 minus tan square x by 1 plus tan square x लिखा, तुम्हें ये functions मिला है. अभी tan x equal to t, x square x dx is dt है, limit को change कर दे, even functions है, is equal to x twice ले लिया, and tan x जब t है, so ये क्या होगा? 0 से 1 dt by this. इसको simple integrations किया, ये value मिल गया. ठीक है? अभी ये क्या है? That is I है, लेकिन हमें क्या चाहिए? 27 I square, 27 into 4 by 20, clear? So this is 4 by 27, so that is equal to 4 है. ठीक? Clear? The value of the integral 0 से pi by 2 3 root cos theta by cos theta plus root sin theta whole to the power 5 d theta. So I is equal to this. ठीक है? I जब this है, so that is what यहीं पे king property को apply किया, so that is देखो theta का जगह पे pi by 2 minus theta, तो ये sin theta हो गया, ये दोनों को add कर दिया, देखो ये factor एक common हो गया, so ये factor एक factor cancel हो गया, यहीं पे root cos theta बाहर ले लिया, तो यहीं पे power 4 है, तो बाहर क्या आएगा? cos per theta, इसको ऊपर उठा लो sec square theta, so this, अभी tan theta is 2, t square sec square theta d theta equal to 2t dt, जब theta 0 है, t 0 है, theta pi by 2 है, t infinity है, so this. ठीक है? यहीं पे 2 था, so that is 2 और 6 cancel, इसलिए 3 है, and इसको separate कर दिया, इसके बाद integrate कर दिया, limit put कर दिया, so देखो जब infinity put करोगे तो 0 हो जाएगा, लेकिन जब 0 put करोगे ये क्या होगा? ये 1 by 2, ये 1 by 3 होगा, तो ये 1 by 2 minus 1 by 3, 1 by 2 minus 1 by 3, इसको simplify किया, so the value of this, so that is half. ठीक है?
ठीक है, इसका जो वैल्यू है सो दैट इज हाफ। फॉर एवरी पॉजिटिव इंटीजर्स एन लेट वाई एन इज इक्वल टू दिस वेयर ग्रेटेस्ट इंटीजर्स ऑफ एक्स इज ऑलवेज लेस देन एंड इक्वल टू एक्स, ठीक है, इफ लिमिट ऑफ एन टेंड्स टू इनफिनिटी वाई एन इक्वल टू एल देन द वैल्यू ऑफ ग्रेटेस्ट इंटीजर्स ऑफ एल क्या होगा। सो माई डियर फ्रेंड्स, ये जो एन है एन एच रूट का अंदर रख दो तो यहीं पे एक एन होगा, यहीं पे एक एन, यहीं पे एन, उसे लिखा है। अभी दोनों साइड लॉग अप्लाई कर लो, लॉग एन इज इक्वल टू वन बाई एन लिमिट एन टेंड्स टू इन्फिनिटी। सो ये क्या होगा, लॉग ऑफ दिस प्लस लॉग ऑफ दिस प्लस लॉग ऑफ दिस, इसलिए समेशंस लिखा है। जो वेरी कर रहा है वन टू एन दैट इज द वैल्यूज ऑफ आर है, और जो फिक्स्ड है वो तो फिक्स्ड है। अभी इसको अलग अलग कर लिया, वन प्लस आर बाई एन, ये क्या था, ठीक है, आर बाई एन का जगह पे एक्स लिखना है, समेशंस का जगह पे इंटीग्रेशन, वन बाई एन का जगह पे डी एक्स, एंड वन ये जीरो है, एंड एन जब होगा सो दैट इज वन लॉग एक्स का इंटीग्रेशन, एक्स लॉग एक्स माइनस एक्स है उसे लिखा है, सो दैट इज लॉग फोर बाई ई, लॉग एल इक्वल टू लॉग फोर बाई ई, एल का वैल्यू फोर बाई ई, सो ग्रेटेस्ट इंटीजर्स ऑफ एल सो दैट इज इक्वल टू दिस। सो ई का वैल्यू क्या है, टू पॉइंट, ठीक है, टू पॉइंट सेवन ही कंसिडर कर दो, सो दैट इज वन, सो दिस इज इक्वल टू वन है, सो देन द वैल्यू ऑफ दिस इज वन, ठीक है। So my dear friends, you have got five fantastic PYQ from definite integrals from 2018 to 2020. If you like this video, please share this video to all of your Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram and Twitter friends, as well as all social medias around the world. Don't forget to subscribe my channel JMW. Thank you very much for watching me and listening my word, and all the very best for your forthcoming JMW.